Hello children, good morning. How are you? All of you are fine? Huh? Are you doing practice of learning and writing very well? Okay, I hope you all will be doing the same thing. Huh? In my last video, I have completed my lesson 3, my house. Huh? All of you have learned very well different parts of house and different types of house. So, in last video, I have asked one question to you. What I have asked? Look at this picture. Again, I am repeating. Look at this picture. Identify the type of house. You are looking in this picture. Which type of house is this? First of all, pakka house or kacha house, can you identify? Because this is made up of bricks, wood, cement. So, this is a pakka house. Okay. And what is this? Independent house, a multi-story building or bungalow. What is this? So, what is this here? This is a picture of bungalow. What is this? This is a picture of bungalow. So, you will write down what here bungalow. B-U-N-G-A-L-O-W. Clear? So in this way, you will write here, identify the type of house shown in this picture. So, you will write down here, bungalow. Next question is, write the material it is made of. Ab aapko ye batana hai ki you have identified it is a pakka house. And you have to identify which material have been used here. In making a pakka house, which type of material is used? Do you know? Yes. Yeah, it should be known to you now. So, which type of material we use? We material, bricks, cement and what? Wood. Wood or iron. What we use here? Bricks. B-R-I-C-K-S. Have you learnt spelling of bricks? Because I have posted in my Google classroom also. Number of spellings of this lesson, 10 spellings as a new words I have posted. So, you learn all these spellings. So, in making a pakka house, what we use material? Bricks. Next, what is the spelling should be here? Cement. C-E-M-E-N-T. And wood. Next one is wood. W-O-O-D. So, these three material we use. Brick, cement and wood we use to make a pakka house. You will write here in second line. Brick, cement and wood. Clear? So, now we will complete this exercise here. Checkpoint. So, you listen carefully and watch my video carefully here. One word answer. Huh? You have to give answer in one word. Huh? अब आपको one word में spellings आपको अच्छे से learn करनी है और यहाँ पर आपको fill करनी है. If you have book, then you complete in book. But if you don't have book, then you will write down in rough notebook. So that you can learn when you will buy book, then you will write on that book. So you learn all these spelling very well. Room. First number क्या है? One word answer में. Give one word answer for the following. आपको इन सब के लिए, one line के लिए क्या लिखना है? Only one word you have to write. So, first number, room. Where we cook our food. वो room जहां पर हम खाना बनाते हैं, आपके मम्मा खाना बनाते हैं. So, what will you write here? बताइए. कहां खाना बनाते हैं? Everybody knows? Yes. आपको good Maggie का aroma मिलता है, जब आप कहां मिलता है? जब आपको भूख लगती है, when you feel hungry, then you go in kitchen. Huh? So, your answer will be kitchen. What should be here? Kitchen. Kitchen की spelling बोलोगे आप? क्या होगी? K-I-T-C-H-E-N. Huh? In this way, you have to write kitchen. Huh? So, you hear? It is written here, kitchen, K-I-T-C-H-E-N. Next, room where we rest and sleep. वो room जहां पर हम rest करते हैं, sleep करते हैं, और जहां पर room क्या होता है, rest और sleep आप किस पे करते हो? Bed पर करते हैं. तो उस room को हम क्या बोलेंगे? Bedroom. क्या बोलेंगे? Bedroom. तो bedroom को आप कैसे लिखोगे? सबको पता है? क्या लिखोगे? B-E-D-R-O-O-M.
double O M. So in this way you will write here bedroom. So this is the spelling should be bedroom. Next is third number, the room where we talk with our guests. जब आपके कोई फ्रेंड्स या गेस्ट आते हैं तो आप उनको किस रूम में ले जाकर बिठाते हो और उनसे बातें करते हैं. इन माई लास्ट वीडियो आई हैव डिस्कस्ड दैट रूम इज़ कॉल्ड लिविंग रूम और गेस्ट रूम. सो यू हैव टू राइट हियर ओनली वन वर्ड लिविंग रूम. क्या लिखना है आपको बताइए, क्या लिखना है? लिविंग रूम. क्या लिखोगे? लिविंग रूम, एल आई वी आई एन जी. जो बच्चे अच्छे से लर्न कर चुके हैं न्यू वर्ड्स को, उनको कहीं प्रॉब्लम नहीं आएगी वीडियो में आंसर देने में. बट दे हैव नॉट लर्न, उनको प्रॉब्लम आएगी, मैम मम्मा लॉन्ग लॉन्ग स्पेलिंग मैम ने बताई कैसे याद करें. हैं, सो यू लर्न स्लोली स्लोली विद द हेल्प ऑफ ट्रिक्स यू विल लर्न. आप लॉन्ग स्पेलिंग है तो शॉर्ट में याद करोगे, जैसे एल आई वी आई एन जी इस तरीके से याद करोगे. हैं, एल आई वी आई एन जी. अगर आपको पूरी एक साथ याद नहीं हो रही तो आप ब्रेक में याद कर लो. क्लियर? नेक्स्ट, तो लिविंग रूम हो गया. और इसका एक मैंने अनदर नेम भी बताया था लिविंग रूम को, और हम क्या बोलते हैं? गेस्ट रूम. यस, तो जहाँ हमारे गेस्ट या फ्रेंड्स आते हैं हम उसको लिविंग रूम या गेस्ट रूम बोलते हैं. नेक्स्ट वन, फोर्थ, वी कीप अ बेड हेयर. जहाँ पर हम बेड रखते हैं, अब ये वहाँ पर वही आंसर आ गया ना, जैसे हमने पहले किया था नंबर टू में वेयर वी रेस्ट एंड स्लीप, उसका आंसर बेडरूम था. इसका भी आंसर क्या होगा? हमारा बेडरूम होगा. क्या होगा? बेडरूम. फाइव नंबर, रूम फॉर ईटिंग फूड. अच्छा, जहाँ पर आप बैठ करके खाना खाते हो, टेबल चेयर जहाँ लगी हुई होती हैं और सब लोग फैमिली के साथ में बैठ के लंच और डिनर करते हैं, उस रूम को हम क्या बोलते हैं? डाइनिंग रूम. क्या बोलते हैं? डाइनिंग रूम. तो डाइनिंग रूम आप कैसे लिखोगे? डी, इसमें आपको कंफ्यूज नहीं होना है, दो बार आना है, आई एन आई एन, डी आई एन आई एन जी. हाँ, तो स्पेलिंग आप ध्यान से लिखोगे, इसमें सबसे पहले आपको डी लिखना है, डी आई एन आई एन जी. ऐसे याद करोगे, आपको दो बार आई एन ऐड करना है, डी आई एन आई एन जी. क्लियर? डी आई एन आई एन जी ऐसे याद करोगे. एंड डाइनिंग एंड रूम आर डबल ओ एन. क्लियर? यस. सो इन दिस वे आवर वन वर्ड आंसर हैव बीन क्लियर. यू लर्न स्पेलिंग्स ऑफ ऑल दिस वन वर्ड आंसर. नेक्स्ट, आवर नेक्स्ट एक्सरसाइज इज देयर आर सम न्यू वर्ड्स ऑल्सो गिविन इन योर बुक. ये जो मैं आपको अभी एक्सरसाइज कराई है ना, दिस इज द एक्सरसाइज ऑफ योर क्रिस्टल बुक. जो आपको अब आपको नई क्लास में आ गए ना, तो आप न्यू बुक पढ़ोगे, और जब आप न्यू बुक पढ़ोगे, अभी तो शायद आप सबके पास में न्यू बुक नहीं होगी, तो मैं आपको जो अभी जो वीडियो में जो बुक के पेजेस दिखा रही हूँ, दिस इज़ द पेजेस ऑफ योर क्रिस्टल बुक सेमेस्टर वन. क्लियर? सो ये आपकी बुक की एक्सरसाइज हैं, तो मैं आपको इसको वीडियो के थ्रू क्लियर करा रही हूँ, कंप्लीट करा रही हूँ. और जब आपको न्यू बुक मिल जाएगी तब आपको इसको अभी आप रफ नोटबुक में नोट डाउन करो, फिर वहाँ आप इसको कम्प्लीटली फिल करोगे. न्यू वर्ड्स आप अपन एक बार रिवाइज करते हैं. जैसे प्रोटेक्ट्स, प्रोटेक्ट्स का मतलब क्या होता है? कीप सेफ. प्रोटेक्ट्स का मतलब क्या होता है? कीप सेफ, कि हमें किस तरीके से सेफ रखता है. कौन? हमारा हाउस. कौन सेफ रखता है? हाउस सेफ रखता है कि नहीं? किन किन चीज़ों से? मैंने बताया था ना आपको, जब मैंने पहले माई हाउस के बारे में वीडियो पढ़ाई थी, कोल्ड से, हीट से, सनलाइट से, रेन से, थीव्स एंड रॉबर्स से, हाँ, इन सब चीज़ों से हमें सेफ रखता है. तो आवर हाउस प्रोटेक्ट्स अस फ्रॉम मैनी थिंग्स. हाँ, तो इसका मतलब, प्रोटेक्ट्स का मतलब समझ में आ गया. अब ब्रिक्स, ब्रिक्स क्या है? हाँ, ब्लॉक ऑफ ब्रिक के जिससे हम हाउस बनाते हैं ना, वॉल्स बनती हैं, फ्लोर बनते हैं, है ना, तो वो ब्रिक्स जो होती हैं उनको बोलते हैं. वो ब्रिक्स किसकी बनी हुई होती है? बेक्ड क्ले की बनी होती है. ब्लॉक्स ऑफ बेक्ड क्ले को ब्रिक्स बोलते हैं. ओके, सीमेंट, ये आपको लर्न करने की ज़रूरत नहीं है, दिस इज़ ओनली फॉर योर नॉलेज. दिस वर्ड्स आर गिवन इन योर बुक ओनली फॉर योर नॉलेज. आई एम एक्सप्लेनिंग योर सीमेंट. सीमेंट वो मटेरियल है जो पक्का हाउस बनाने में काम में आता है, सभी लोग जानते हैं सीमेंट. वुड, वुड भी सभी जानते हैं, वुड के बहुत सारे फर्नीचर और अदर थिंग्स, विंडो, डोर सब बनते हैं ना. यस, गेस्ट्स किसको बोलते हैं? ये भी आप जानते हो, पीपल हु विजिट अवर हाउस, जो हमारे हाउस को विजिट करते हैं. सिंक,
सिंक सब जानते हैं, फिक्स्ड बेसिन यूज टू वॉश यूटेंसिल्स इन किचन, किचन में जो बर्तन धोने के लिए सिंक सबके घर में होता है, सभी को पता है, जो जहाँ पर हम मम्मा बर्तन वॉश करती है ना यूटेंसिल्स को, उसको बोलते हैं सिंक। गैस स्टोव जिस पर हम खाना बनाते हैं। यूटेंसिल्स क्या है, जो बर्तन होते हैं ना किचन के अंदर, जिनमें हम जो है ईटिंग करते हैं, सर्विंग फूड करते हैं, कुकिंग करते हैं, उनको हम यूटेंसिल्स बोलते हैं। नेक्स्ट है मील्स। मील्स मतलब लंच ब्रेकफास्ट डिनर को जो हम खाना रेगुलरली खाते हैं उसको हम मील्स बोलते हैं। फूड दैट वी ईट एट रेगुलर टाइमिंग थ्रू अ डे इज कॉल्ड मील्स। नेक्स्ट है कपबोर्ड। कपबोर्ड भी सबके हाउस में होता है, मोस्टली होता है कि नहीं होता, क्या है कपबोर्ड, क्या है अ फर्नीचर यूज्ड फॉर स्टोरिंग क्लोथ्स एंड अदर इम्पॉर्टेंट थिंग्स। जो वुडन का जो फर्नीचर हम यूज़ करते हैं, और अलमीरा के ऊपर से एक वुडन जो है उसका जो फर्नीचर बना के उसके ऊपर लगाते हैं, और उसके अंदर क्या क्या रखते हैं, क्लोथ्स एंड अदर इम्पॉर्टेंट थिंग्स रखते हैं। डिसीज मतलब इलनेस, जो बीमारी होती है उसको हम डिसीज बोलेंगे, क्लियर। नेक्स्ट आवर एक्सरसाइज ऑफ फिलिंग द ब्लैंक्स, सो वी विल कम्प्लीट दिस एक्सरसाइज नाउ। आर यू लिसनिंग माय वॉइस क्लियरली? यस। सो यू दिस फर्स्ट ऑफ ऑल वी विल कम्प्लीट दिस एक्सरसाइज। नंबर वन क्या है एक्सरसाइज में, वी लिव इन आवर हाउसेस विद आवर, आप अपने घर में किसके साथ रहते हो, फैमिली मेंबर्स के साथ में, किसके साथ में रहते हो, फैमिली मेंबर्स आएगा यहाँ पर, क्लियर। तो आप फैमिली मेंबर्स की स्पेलिंग मैंने पहले आपको लिखवा रखी है, तो वहाँ से आप लिखोगे जब मैंने माई फैमिली पढ़ाया था, क्लियर। चलिए तो मुझे यहाँ नहीं लिखना है वापस से, यू लर्न फ्रॉम देयर। नेक्स्ट, हाउसेस मेड ऑफ ब्रिक्स सीमेंट एंड वुड आर कॉल्ड, जो हाउस ब्रिक सीमेंट एंड वुड से बने हुए होते हैं उनको हम क्या बोलते हैं, पक्का हाउस बोलते हैं, क्लियर। थर्ड वन, वी कीप अ सोफा इन अ लिविंग रूम, सोफा हम कहाँ रखते हैं, क्या आएगा यहाँ पे, क्या फील करेंगे, लिविंग रूम। सोफा कहाँ रखते हैं, लिविंग रूम में रखते हैं, जहाँ पर कौन आते हैं, हमारे गेस्ट आते हैं, फ्रेंड्स आते हैं मिलने के लिए। हाँ, नेक्स्ट, वी बाथ इन अ बाथरूम, आप बाथिंग कहाँ करते हो, बाथरूम में करते हैं, ठीक है। सो वी हैव कम्प्लीटेड दिस फिलिंग द ब्लैंक्स, हाँ ओके, यू रिवाइज वेरी वेल। नेक्स्ट वन इज ट्रू फॉल्स, अब हम ट्रू फॉल्स के बारे में पढ़ेंगे। फर्स्ट ट्रू फॉल्स देखिए क्या कह रहा है, आवर हाउस प्रोटेक्ट्स अस फ्रॉम हीट रेन कोल्ड एंड थीव्स, आपका हाउस जो है वो हमें किसे किसे प्रोटेक्ट करता है बताइए। Our house protect us from heat, cold, rain and thieves. इन चारों चीज़ों से protect करता है। अगर true है आपको सही लग रहा है ये true लिखा हुआ है तो T लिखोगे, और false लग रहा है तो आप क्या लिखोगे, false लिखोगे। तो आप इसके लिए क्या लिखोगे बताओ, क्या लिखोगे, बोलो बोलो जल्दी बोलो, T लिखोगे यहाँ पे, क्या लिखोगे, T, क्या लिखोगे, टी लिखोगे, ठीक है। नेक्स्ट, अब हम नंबर टू वाले को देखेंगे कि टू वाला नंबर क्या कह रहा है। नंबर टू क्या है, वी कीप अ बेड इन अ लिविंग रूम, अब ये कह रहा है कि हम बेड कहाँ रखते हैं, लिविंग रूम में रखते हैं। आप बताओ, आप बेड जहाँ आप रेस्ट एंड स्लीप करते हो तो वो कहाँ पे रखते हो, लिविंग रूम में रखते हैं क्या, बताइए कहाँ रखते हो, कहाँ रखते हैं, लिविंग रूम में, अगर लिविंग रूम में है, अगर बताइए फॉल्स है तो एफ एंड ट्रू, टी टी फॉर ट्रू, तो क्या लिखेंगे यहाँ पर, क्या लिखेंगे, यस यहाँ लिखेंगे हम फॉल्स लिखेंगे, क्यों कि बेड हम बेडरूम में रखते हैं, लिविंग रूम में नहीं रखते हैं, तो हम यहाँ पर क्या लिखेंगे इसके लिए, एफ फॉल्स लिखेंगे, क्लियर हो गया। यस, थर्ड वन, वी शुड कीप आवर हाउस क्लीन, वी शुड कीप अवर हाउस क्लीन, हमें अपने हाउस को क्लीन रखना चाहिए, है फ्लोर को बिट्स ऑफ पेपर वगैरह नहीं डालने चाहिए, फ्लोर को नीट एंड क्लीन रखना, इट इज़ करेक्ट, मीन्स ये सही बात लिखी है। देन वी विल राइट हियर, अब बताओ आप यहाँ पे क्या लिखोगे, टी लिखोगे, क्या लिखोगे, टी, क्लियर, यस। नेक्स्ट है, वी प्ले गेम्स इन द बाथरूम, अब आप बाथरूम में गेम्स खेलते हो क्या, ये तो रॉन्ग लिखा हुआ है, इट इज़ रॉन्ग ना, अपन गेम्स कहाँ खेलते हैं, हाँ
या तो हम आउटडोर गेम्स खेलते हैं घर के बाहर, या इंडोर गेम्स खेलते हैं बैठ करके आराम से लॉबी में या कहीं पर्टिकुलर प्लेस में। सो बाथरूम में तो हम क्या करते हैं, बाथिंग करते हैं। तो आप यहाँ पे क्या लिखोगे, एफ। क्या लिखोगे, एफ। हम बाथरूम में गेम्स नहीं खेलते हैं इसलिए ये गल रॉन्ग लिखा हुआ है। सो वी विल राइट राइट हियर एफ। नाउ नेक्स्ट यू आइडेंटिफाई दीज सम पिक्चर्स, दीज आर, दिस इज एक्टिविटी फॉर यू। दिख रही है आपको, आपको ये डिफरेंट डिफरेंट पिक्चर्स दिख रही हैं, आपकी बुक के अंदर दी हुई हैं, एंड यू हैव टू आइडेंटिफाई कि ये आपकी किस चीज़ की पिक्चर है। तो आप देखिए, आप यहाँ पर रखा हुआ है आपका सोफ़ा रखा हुआ है, बीच में टेबल रखी हुई है, हाँ सेल्फ कबोर्ड है यहाँ पर अच्छा सा, बीच में LCD TV लगी हुई है। तो ये अब आपका कौन सा रूम हो गया, ये जो फर्स्ट वाला जो रूम आपको दिख रहा है ये आपका ये वाला रूम, ये कौन सा रूम है बताइए आप, यू आइडेंटिफाई। सो द रूम वेयर वी कीप सोफ़ा टेबल TV एंड वन वार्डरोब बुक सेल्फ। तो हम ये कहाँ पर रखते हैं, वी कीप जहाँ पर हमारे गेस्ट लोग आते हैं बैठते हैं उनके लिए हम सोफ़ा और टेबल सब लगा के रखते हैं ना अच्छे से मैनेज करके। तो दिस इज़ द कौन सा रूम होगा ये बताओ आप, दिस विल बी लिविंग रूम। कौन सा रूम होगा, लिविंग रूम, LIVING or G, ठीक है, लिविंग रूम, ठीक, लिविंग रूम। क्लियर हो गया, ये हो गया आपका लिविंग रूम। अब नाउ वी विल डिस्कस अबाउट दिस सेकेंड पिक्चर। अब हम सेकेंड पिक्चर के बारे में देखेंगे। अब देखिए यहाँ पर ये आपके क्या है, फॉक एंड स्पून स्टैंड है, और क्या है ये देखो, सेल्फ्स हैं डिफरेंट डिफरेंट, हैं मिक्सर ग्राइंडर, बहुत सारी चीज़ें। ये कहाँ मिलेंगी सारी चीज़ें, जहाँ पर आपकी मम्मा क्या बनाती हैं, फूड कुक करती हैं, खाना बनाते हैं। तो इसको हम क्या बोलेंगे बताओ, क्या बोलेंगे, किचन। क्या बोलेंगे हम इसको, किचन। तो इसको किचन लिखोगे, इसके नीचे आपको क्या स्पेलिंग लिखनी है, किचन लिखनी है। क्या लिखनी है, ये देखिए किचन लिखोगे आप यहाँ पर, कैसे लिखोगे, यहाँ लिखा हुआ है फिर भी आप लिखिए KITCHEN, किचन लिख लोगे, यस वेरी गुड। अब आप थोड़े थोड़े एक्सपर्ट हो गए क्योंकि आप UKG से फर्स्ट में आ गए हो, आ गए हो या नहीं, तो आपको थोड़ी सी लॉन्ग स्पेलिंग लर्न करनी पड़ेगी, धीरे धीरे करोगे। अब देखो ये बेड रखा हुआ है, हाँ तो बेड जहाँ होता है उसको हम बेडरूम बोलेंगे, इट इज़ वेरी सिंपल स्पेलिंग, हाँ सो यू विल राइट हियर बेडरूम। अब आप ये देखो ये क्या है, व्हाट इज़ दिस, हाँ आपके बीच में डाइनिंग चेयर है, डाइनिंग टेबल है, और वी ईट फूड हेयर, सो व्हाट इज़ दिस, डाइनिंग रूम। तो डाइनिंग रूम की स्पेलिंग यू लर्न वेरी वेल, मैंने लास्ट में भी बताई, लास्ट एक्सरसाइज में DINING, DINING, डाइनिंग एंड रूम, ROOM, इन दिस वे यू विल राइट हेयर। सो वी हैव कम्प्लीटेड अवर दिस एक्सरसाइज, सो आई होप you all will revise this lesson when you got book.